एक बात बताओ मुझे, आप लोगों से पूछनी है कि आप लोग इसको क्या क्या बोलते हो। ये मैंगो की जो रेसिपी बनाते हैं दूध डाल के, इसको क्या क्या बोलते हो। कोई मैंगो मस्तानी बोलता है, कोई मैंगो शेक बोलता है, शेक तो मैंने सुना ही है, ठीक है। और कोई इसको स्मूदी बोलता है। तो आप मुझे बताओ इसका नाम मैं क्या रखूँ, क्या दूँ, क्या लिखूँ मैं, कि ये मैंगो शेक, मैंगो मस्तानी या मैंगो स्मूदी। तो आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हैं, सेम रेसिपी यही होती है ना। तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा इसको क्या बोलूँ। अभी फ़िलहाल तो एंजॉय करो पी के।